पिंकी बेटा, देखो आज मैं तुम्हारे लिए भोजन लाई हूँ। बहुत मुश्किलों से ये भोजन के दाने मिले हैं। इसे खा लो, तुम्हें बहुत भूख लगी होगी। और कुछ दाने कल के लिए बचा कर रख लेना। मैं तो भूख बर्दाश्त कर सकती हूँ, लेकिन तुम अभी छोटी हो, तुमसे नहीं होगा। नहीं नहीं माँ, मैं अकेले कैसे भोजन को खा सकती हूँ। आप इतने ठंड में भोजन ढूंढने गई, आपके पर तो काम भी नहीं कर रहे हो।